बोलते हैं, सीजर बोलते हैं। इसमें ऐसे पता है, इसके सीजर्स को कटिंग करने के लिए ऐसे टुक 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 है ना। और ये इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको? पोट्री। पोट्री बोलते हैं मेडिकल टर्म में इसको। ऐसे वैसे हम इसको चिमटी बोलते हैं। ओके, अब रुको, अब ये देखो स्ट्रेचोस्कोप अंशु का, इसको देखो अभी निकालता हूँ मैं, वेट करो। और अंशु ये रुको, आप मेरी विदाउट परमिशन का टच नहीं कर सकते इसको, सॉरी। अब मैं अंशु के लिए ये देखो, ये इसके अंदर इसको इधर लगाते हैं। ओके, ये इधर लगेगा आई थिंक, है ना? नहीं, अब इसको हार्ट के पास में लगाते हैं। पी इधर लगाओ, कानों के लगाओ, इसको इधर लगाओ, कान लगाओ, दोनों एयर्स के अंदर लगाओ इसको। ओके, अब इसको ये वेरी गुड यहाँ लगा दो। भाई मेरे अब चेक करेगा ये। हाँ ओके, अब ये क्या है? अरे ये क्या है? ये किस काम आता है ये? ये और देखो, ये भी हमारा एक यहाँ पर इसको अंशु ये किस काम आता है ये वाला? हार्ट की धड़कन चेक करने के लिए। इसको ऐसा लगाते हैं, ऐसे नहीं, इसको ऐसे लगाते हैं, हार्ट को चेक करते हैं। हाँ ऐसे चेक करते हैं, हार्ट की धड़कन चेक करते हैं। ये इसमें लगता है ये। ओके, ऐसे नहीं, मेरे चेक करेगा। आप इसको उधर लगाओ, अब मेरा हार्ट की अपनी, अब ये देखो अपनी धड़कन चेक करेगा ये बच्चा। हाँ इधर लगाओ, नहीं हार्ट के लगाओ, इधर देखो, हार्ट हाथ लगाओ, मैं लगाता। ओके, 1 2 3 4, इसकी धड़कन सही चल रही है, ये तो ओके है। चलो, ये इससे अंशु पता है क्या करते हैं? थर्मोमीटर बोलते हैं इसको। देखो, इससे पता है फीवर का टेम्परेचर चेक करते हैं। देखो कैसे टेम्परेचर चेक करोगे आप? ऐसे ऐसे करो अंशु की ऐसे रखो। अब देखो, हाँ ऐसे ऐसे रखो, ऐसे इससे टेम्परेचर चेक। ओ खाना पे अब देखो उसके बाद अभी क्या आया ये? रुको, इसने तो पूरा फैला के रख दिया। अंशु ये दिखाते, ये क्या है? रुको, थर्मोमीटर हो गया। ये क्या है? इससे क्या करते हैं? ये देखो ईसीजी के काम आता है इसमें, पता है आपको? हेलो अंशु, ये ईसीजी है ये। अरे ऐसे नहीं, इसमें आपकी ऊपर नीचे ब्लिंक वो, हाँ ऐसे चेक करते हैं इसमें, है ना? और रुको अंशु, ये क्या है? ये इसको दवाई नहीं, वो ये डिटोल है, इसको एंटीसेप्टिक वो है ये एंटीसेप्टिक डिटोल होता है, डेटोल को। इसको पता है कहाँ लगाते हैं? इसको देखो एंटीसेप्टिक लिखा हुआ है, डिटोल। इसको जब कोई चोट लग जाता है ना, जब उसको क्लीन करने के लिए यहाँ लगाते हैं। जैसे अंशु को इधर चोट लग गयो, अब मैं इसको इधर लगाकर ऐसे क्लीन कर दूंगा, तो फिर उसके बाद मेडिसिन लगाएंगे। ओके, इससे पता है क्या होता है? ये बैक्टीरिया को किल कर, हाँ ये बैक्टीरिया को किल करता है, ये बैक्टीरिया को मार देता है ये। हाँ बैक्टीरिया इधर, इसका ये इधर है मानो, बैक्टीरिया को किल करता है ये। इसको ढक्कन लगा। अब अंशु ये पता है ये क्या है? ये क्या है ये स्पून है। अगर हमें ऐसा कुछ नहीं, ये हमारे उसके काम आता है, सीजर्स को काम पकड़ने के लिए ऐसे काम आता है ये। हाँ और नहीं लग रहा अंशु, ये क्या है? अरे ये पता है क्या है? इसके अंदर हम क्या करते हैं, डॉक्टर का नाम रहता है, कार्डियोलॉजिस्ट, आईडी, मेडिकल स्टाफ। ये डॉक्टर का आईडी कार्ड है ये। अंशु डॉक्टर पता है कहाँ लगाते हैं इसको ना ऐसे इधर लगाते हैं इसको। अभी देखना, मैं अभी लगाता हूँ इसको, पेन लेके आता हूँ। बंद कर।